जी तो दोस्तों, ये हमारा वही लव्बर्ड है जो उड़कर हाथ पर आता है। तो आज मैंने फैसला किया कि इसे छत पे उड़ा के बुलाते हैं। लेकिन छत पे जाते ही मैंने देखा कि यहाँ शिकारी पहले से ही मौजूद हैं, जो सही मौके का फ़ायदा उठाकर इसे नुकसान पहुँचा सकते हैं। काफ़ी टाइम बाद नया माहौल देखने के बाद इसकी खुशी का अंदाज़ा भी इस वीडियो को देख के ही लगा सकते हैं। ये देखिए किस तरीके से नहा रहा है। तो मैंने फिर बटेर को भी मिट्टी में छोड़ दिया, जो कि आप वीडियो में देख सकते हैं। तो अब आप सब मुझे कमेंट्स में बताएं, क्या मैं अपने पैरट को किसी सेफ जगह ओपन में फ्लाई कराऊं या नहीं, और फॉलो करना ना भूलें।